मैं शबीता मिश्रा, मेरे देहाती टोटके चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबको बताऊंगी कि सर्दी, खांसी और जुकाम से परेशान है तो अपनाएं 15 घरेलू नुस्खे। सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है। इस मौसम में सबसे बड़ी समस्या सर्दी, खांसी और जुकाम की रहती है। गले में दर्द और फ्लू की दिक्कत भी आम बात है। ऐसे में हम आपको बता रहे हैं 15 घरेलू नुस्खे जो करेंगे रामबाण काम। खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है, लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। हमारे ही किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर हो जाती है। तो आइए हम आपको बताते हैं खांसी जुकाम के रामबाण 15 घरेलू नुस्खे। नंबर 1, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप को दिन में 2 बार सेवन करें, आपका खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। नंबर 2, गर्म पानी। जितना हो सके गर्म पानी पिएं, आपके गले में जमा कफ खुला और आप सुधार महसूस करेंगे। नंबर 3, हल्दी वाला दूध। बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज़ हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फायदेमंद होता था क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसमें पीने से तेज़ी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टी मौजूद रहती है जो की इन्फेक्शन से लड़ती है। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षण में आराम पहुंचाती है। नंबर 4, गर्म पानी और नमक से गरारे। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफ़ी पुराना नुस्खे हैं। नंबर 5, शहद और ब्रांडी। ब्रांडी तो पहले ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसे के साथ शहद मिक्स करने से जुकाम पर काफ़ी असर होगा। नंबर 6, मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च कर चाय का सेवन कीजिए। इतने तत्व के सेवन से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलेगी। नंबर 7, आंवला। आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इससे एंटी ऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में हिफाजत करता है। नंबर 8, अदरक और तुलसी। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इससे में शहद भी मिलाया जा सकता है। नंबर 9, अलसी। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और इसका सेवन करें। जुकाम और खांसी से आराम मिलेगा। नंबर 10, अदरक और नमक। अदरक को छोटे टुकड़े में काटें और इसमें नमक मिलाएं, इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। नंबर 11, लहसुन। लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। नंबर 12, गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसमें उबाल लें और इसका गाढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का भी होता है जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इसके कम समय के लिए रहते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ की निजात मिलेगी। नंबर 13, अनार का रस। अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पीपली का पाउडर डालने से खांसी को आराम मिलता है। नंबर 14, काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी होता है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, आराम मिलेगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए। फिर मिलते हैं हम किसी अगले नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।